अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन मलाई हांडी, जिसके इंग्रेडिएंट्स हैं। इसके लिए हम ले लेंगे 2 से 3 अदद सब्ज़ मिर्च, उसको इस तरह काट लेंगे। 2 से 3 अदद लहसुन और अदरक, उसका पेस्ट बना लेंगे। 1 कप दही, 1 पैक क्रीम का, और 1 टेबलस्पून ब्लैक पेपर, 1 टेबलस्पून वाइट पेपर और 1 टेबलस्पून नमक आप अपनी मर्जी से भी ऐड कर सकते हैं, और 1 किलो चिकन। रेसिपी को स्टार्ट करने के लिए हम पहले लेंगे 1 कप ऑयल, उसको इसमें डाल देंगे गर्म होने के लिए। फिर हम फ्राई कर लेंगे और लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक, काली मिर्चें, ब्लैक पेपर और थोड़ी सी वाइट पेपर। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ऐड करने के बाद इसको थोड़ी देर पकने के लिए छोड़ देंगे, जब तक पानी और ऑयल अलग ना हो जाए। जैसा कि आप देख सकते हैं, अब हमारी हांडी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। हांडी बिल्कुल तैयार है। अब हम इसको सब्ज़ मिर्चों के साथ सर्व कर देंगे।